आयरिश कॉफी। आधा घंटा डिसाइड करने के बाद हम लोगों ने क्या डिसाइड किया है, जो हम हमेशा मंगाते हैं वही ऑर्डर करेंगे। मैंने सोचा था हम चॉकलेट रूम पे आए तो कुछ अच्छा चॉकलेट। गाइस आप देखो कि मेरी बेबी इतनी प्यारी दिख रही है, कितनी प्रिटी दिख रही है यार। यार मेरी तो नजर ही नहीं हट रही यार उससे। सही में यार ये कितनी स्ट्रॉबेरी केक हो रही है। हाँ मैं आइस स्ट्रॉबेरी लाते कोई बात नहीं। बबल फूट रहा है। बहुत नहीं है कुछ तो दे मेरा मुझे हॉट चॉकलेट ड्रिंक्स मंगाया किसने क्या था। Guys, look at the fries. It is salsa Mexican. कुछ अच्छा नहीं है। एक गेम खेलते हैं, ठीक है? जिंदगी हमेशा गेम खेल रही, तू गेम खिला रही है। स्टॉप पेपर सीजर खेलते हैं और जो भी हारा उसको वो एक गंदी ड्रिंक पीनी पड़ेगी। देखो स्ट्रॉबेरी क्या वो क्लम्सी है। स्ट्रॉबेरी आइस लाटे बहुत गंदी है। जो हारा गेम है वो ये ड्रिंक पिएगा, बिकॉज कौन अपना पेट खराब करना चाहता है। 3 बार करेंगे बस। पेपर सीजर। गाइस शायद आपको पता नहीं मैं स्टॉप पेपर सीजर करने के लिए फूड नहीं पेपर सीजर। गाइस मैंने बोला ना कि मैं गाइस क्यों वो एक विजिट करूँ तो यहाँ की क्लासिक हॉट चॉकलेट मंगाना था। कैसे बहुत अच्छा है। बहुत ज़्यादा हाइप करती है जितना मन है। गाइस सच में बहुत अच्छा है। बहुत नहीं अच्छा है। सिमरन बोल रही है मतलब अच्छा है। सिमरन ने बोली तो मतलब करने का क्या किया तुमने दोनों ने? मुझे पागल